अरे बाप रे बाप, थैंक गॉड आज की ट्रेन मिस नहीं हुई। अब ये सीट कौन सी यार मेरी? ये इस टकलू के ऊपर मुझे बैठना पड़ेगा। अरे वो विंडो वाली सीट खाली है, वहीं बैठ जाती हूँ। चलो विंडो वाली सीट तो मिली। अरे ये बैग को ऊपर रख दूंगी तो बाद में उतारेगा कौन? एक काम करती हूँ, सीट के नीचे रख देती हूँ। अरे चाय? अरे नहीं, ये तो ट्रेन वाला है, वो कुल्हड़ वाला चाय पीऊंगी। ये सारी सीट तो खाली पड़े हैं, ये हमेशा वेटिंग ही क्यों दिखाता है ऑनलाइन पे? अरे वाह, कुछ आ रहा है खाने को। समोसा एक दो तो खा लूं क्या? नहीं यार, फिर पेट खराब हो जाएगा तो वॉशरूम भी नहीं जा पाऊंगी। ये लोग इतनी हिलती ट्रेन में कैसे सो सकते हैं यार? मैं तो अपना पानी का बोतल ही नहीं लाई। अब सारे पैसे पानी खरीदने में ही चले जाएंगे। माँ, ये पानी कहाँ से आया? कोई थूक वूक तो नहीं दिया? अरे वाह, नदी पार हो रही है, सिक्का फेंक के विश मांग लूं क्या? अरे ये क्या टीटी वॉशरूम में